जय महाराष्ट्र भाइयों, आज आए हम जलगांव के नजदीक वाघूर डैम के बैक वाटर में बोट में बैठ के जा रहे हैं बैकफुट एमराल्ड रिसोर्ट में। ये पानी के बीचों बीच घिरा हुआ एक छोटा सा टापू है जो आपको जामनेर के नजदीक मिलेगा। बहुत बेहतरीन है। इस छोटे से टापू पे आपको घूमने के लिए इलेक्ट्रिक व्हीकल भी प्रोवाइड की जाती है। इसका भी आप मजा ले सकते हैं। इस प्यारे से रिसोर्ट में आप ब्यूटीफुल विला, स्विमिंग पूल और हाउस बोट का भी मजा ले सकते हैं।